ऊपर देखो, बाबा तरफ देखो। उर्वा रानी अच्छी लग रही, इधर देखो, अच्छी लग रही। जल्दी से फिशन करो, फिर आपको और ला दूंगा। फिशन कर दो, फिशन जल्दी करो ना, फिर और लेनी या नहीं? चलो फिर जल्दी खत्म। और बस क्यों, बैली फुल हो गई और नहीं लेनी?